आखिरकार लगता है कि मानसून आ ही गया है। पहाड़ों में ठंडी ठंडी हवा चल रही है और कोहरा देखिए चारों तरफ से, सुहावना मौसम ये देखिए, और बारिश हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू। चारों तरफ से कोहरा, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है इधर उधर। अगर हम देखें तो कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, कोहरा हो गया चारों तरफ से और हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो गई है। काफ़ी लंबे समय के बाद आज 18-19 दिन हो गए थे, काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो रही थी, लेकिन आखिरकार आज मौसम मेहरबान हो गया है। बहुत ही खतरनाक बारिश। अभी ये देखिए, बहुत दिनों के बाद आज काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही है पहाड़ों में। 20-25 दिन हो गए थे, काफ़ी ज़्यादा उमस हो रही थी और आज अचानक से मौसम सुबह से बहुत बादल छाए हुए थे और बहुत तकड़ी बारिश हो रही है। ये देखिए आप, अभी मैं किसी गांव से आ रहा हूं और अपने घर को जा रहा हूं। रास्ते में ये मेरी छाता, जल्दी जल्दी जा रहा हूँ ताकि भीगूं ना। और चढ़ाई है एकदम से यहाँ से।
बहुत ही अच्छा मौसम हो गया है आज। काफ़ी ज़्यादा बारिश लगातार 1 घंटा होने वाला है बारिश को। 1 घंटा करीबन बारिश लगातार होती हुई मौसम अच्छा होता हुआ सुहावना मौसम। ये देखिए की लगातार बारिश के बाद अब बारिश बंद हो चुकी है और आप देखिए कितना अच्छा मौसम लग रहा है। सुहावना मौसम, एकदम हरा भरा। पहले जो कोहरा लग रहा था वो नहीं दिखाई दे रहा है। अभी बारिश बंद हो चुकी है।